तो यार आज है मेरे पास 2 लीटर का स्प्राइट का बॉटल जिसको मैं पीने वाला हूँ बिना किसी डकार के। तो क्या ये पॉसिबल है? इसी को जानने के लिए यार शुरू करते हैं इसको पीना। बहुत ही मुश्किल लग रहा है भाई, भूकंप आएगा जरूर। अभी 3 ही घूंट में मेरे को लग रहा है असंभव, इम्पॉसिबल। ये चौथी घूंट, नहीं हो पाएगा भाई, असंभव है। खाओ माँ कसम। पर तुम्हारा भाई करेगा ट्राई जरूर। क्या बात है सर, क्या बात है सर। अभी मुश्किल से आधा लीटर भी खत्म नहीं हुआ भाई, और हालत बहुत ज्यादा गंभीर है। अब भाई नहीं रुका जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना भाई।